अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स वेलकम टू माय चैनल एसएम कुकिंग सीक्रेट उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे खुश और आबाद होंगे आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार सी मिठाई बनाएंगे बनाना बहुत ही आसान है रेसिपी को करते हैं स्टार्ट बिसमीम यहाँ पर एक कप मैदा लिया है स्टेन करके लिया है दो चम्मच भर कर बेसन के लिए गए हैं और इसमें शामिल किया जाएगा टू टेबल स्पून भर कर ही देसी घी जाएगा देसी घी नहीं पसंद तो जो आपको घी पसंद हो तो आपने इसमें घी ही शामिल करना है ऑयल नहीं जाएगा बटर पसंद है तो बटर शामिल कर दीजिए जिएगा और आपने इसकी बुनाई करनी है अच्छी खासी बुनाई कीजिएगा कच्चापन ताकि इसका दूर हो जाए कलर इसका आपने ख्याल रखना है कि चेंज नहीं होने देना इसकी बिल्कुल आपने मीडियम टू तो बिल्कुल स्लो फ्लेम पे आपने इसकी बुनाई करनी है ताकि कच्चापन दूर हो जाए ठीक है यहाँ पर आप क्या करेंगे कि जैसे ही अच्छा खासा भून जाए तो आपने इसको स्टेन करना है इसको स्टेन जरूर कीजिएगा दोबारा से ताकि यहाँ पर आप जब इसमें घी शामिल करते हैं तो इसमें ये घुटलियाँ वग़ैरह जो आ चुकी हैं वो बिल्कुल ख़त्म होनी चाहिए और जैसे ही हम स्टेनर में डालेंगे फिर क्या करेंगे ये काफ़ी गर्म है हाथ से बिल्कुल नहीं कीजिएगा चम्मच की मदद से आपने इसी तरह से इसको मसलना है ताकि जो इसके अंदर जो लम्स और गोटलियाँ आ चुकी हैं वो अच्छी तरह से पिस जाएं और अच्छा सा स्टेन हो जाए यकीन जाने ये आज की हम जो ये लच्छेदार पतीसा बना रहे हैं घर में बनाया जा रहा है ये मेरे बेटे की फरमाइश पे बन रहा है जब हम बेकरी वगैरह पे जाते हैं तो ये टू हंड्रेड से अबव अब हमें एक मिलता है जो लच्छा पतीसा है वो एक मिलेगा तो क्यों ना घर में बनाए मेहनत ज़रूर है लेकिन साफ सुथरे हाथों के साथ और ढेर सारा ये बनकर रेडी होगा अब आएंगे सेकंड स्टेप की तरफ यहाँ पर एक कप ही हमने मीडियम साइज़ का जो हमने बॉल लिया था मैदे का उतना ही आपने इसमें चीनी शामिल की हाफ़ कप से भी कम इसमें पानी शामिल किया जाएगा और इसकी जो चाशनी है वो इतनी थिक होनी चाहिए कि जैसे आप एक लिक्विड ग्लूकोज टाइप घर में बनाते हैं उस टाइप का इसको एक हम बनाएंगे और जितनी कंसिस्टेंसी होगी वो भी मैं आपको दिखाऊंगी कि इसमें कितनी कंसिस्टेंसी ये बन कर रेडी होगी और इसमें वन टेबल स्पून के करीब हमने लेमन जूस शामिल किया क्यों किया ताकि इसमें क्रिस्टल वग़ैरह ना बने ठीक है और यहाँ पर कैरमल फॉर्म में इसको कन्वर्ट तो करना है लेकिन हमने इसमें जो क्रंचज़ हैं वो नहीं रखने बस इसको थोड़ा सा जो थिकनेस की तरफ लेके जाना है वो भी किस तरह पता लगेगा वो भी हम एक से दो दफ़ा आपको सेंटर में बार बार टेस्ट करके दिखाएंगे वो किस तरह दिखाएंगे कि यहाँ पर हमने ठंडा पानी लिया और उसमें आपने इसी तरह से इसमें एक से दो ड्रॉप्स शामिल करने हैं और जब आप पानी में देखेंगे कि बिल्कुल मिक्स हो चुका है तो ये बिल्कुल भी रेडी नहीं हुआ यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसकी बस एक तार बन रही है और ये रेडी नहीं हुआ अब इसी तरह से पाँच मिनट और गुजरे हम फिर इसको टेस्ट करेंगे और यहाँ पर भी चेक करेंगे तो ये अभी भी रेडी नहीं हुआ तो इसको मैं मज़ीद पाँच मिनट और पकने दूँगी और यहाँ पर इसका कलर भी चेंज हो चुका है अब हम इसको दोबारा से चेक करेंगे मज़ीद पाँच से आठ मिनट हो चुके हैं अब इसको चेक करते हैं कि ये हमें जिस तरह चाहिए उस तरह बना भी है कि नहीं यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह ये बिल्कुल डन है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक कैंडी की फॉर्म में जा रहा है तो इसी तरह से हमें यह चाहिए था अब आ जाएंगे हम इसकी तैयारी की तरफ टू टेबल स्पून हमने देसी घी लिया नहीं पसंद तो आप दूसरा घी ले सकते हैं ब्रशिंग की मदद से आपने इस तमाम के तमाम बर्तन को इसको ब्रशिंग कर देनी है और जो हमने ये अच्छी खासी अपनी जो हमने सिरप टाइप चाशनी कैरमल टाइप चाशनी रेडी की है वो इस के ऊपर सारी की सारी निकाल देनी है ठीक है लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें आइकन का बटन जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुंचे। अगर प्लीज़ मेरे चैनल पर कोई नया है जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब करें ताकि जब भी मेरी कोई नई रेसिपी आए आप तक सबसे पहले पहुँचे यहाँ पर आपने इसको 80 फ़ीसद ठंडा होने देना है और फिर आपने इसको टच करना है उससे पहले ना ये टच हो सकता है और ना ही ये आप को जिस तरह से मैं इजीली अब इसको हाथ लगा रही हूँ तो ना ही लगेगा और इसको आपने हंड्रेड परसेंट ठंडा नहीं होने देना सिर्फ अस्सी परसेंट ठंडा होने देना है अब यहाँ पर आपने इसको जब हाथ में पकड़ना है तो जो ये प्रोसेस मैं कर रही हूँ इस तरह से आपने इसको खींच खींच के डबल करते जाना है और ये प्रोसेस आपने क्या करना है पंद्रह से बीस दफ़ा करना है और यकीन जाने कि मेहनत ज़रूर है लेकिन आपकी मेहनत ज़ाया नहीं होगी घर में ही आप मज़े का लच्छेदार पसी पतीसा बनाकर रेडी कर सकेंगे यकीन जाने बाहर से जो हम बड़े मज़े से टू हंड्रेड से अबव हमें ये अब मिलता है पहले वन सेवेंटी फाइव का था एक पतीसा तो अब टू हंड्रेड से अबव हो चुका है तो आप घर में ही रेडी करें इन शाह तला अच्छे रिज़ल्ट के साथ घर में ही बनकर ये रेडी होगा थोड़ी सी मेहनत ज़रूर है लेकिन बेस्ट रिज़ल्ट के साथ ये बनकर रेडी होगा पंद्रह से बीस दफ़ा मैंने क्यों कहा पहले आप देख सकते होंगे कि इसका कलर थोड़ा डार्क था जैसे ही आप इसको खींच खींच के इसी तरह से डबल करेंगे और फिर जब आप इसको फोल्डिंग पर ले जाते हैं तो इसका कलर गोल्डन होता जाएगा और ये जिस तरह से मैं कर रही हूँ ऐसे अगर आपका ये होने शुरू हो जाए तो आप समझ लीजिएगा कि मंजिल के करीब है आपका लच्छेदार पतलीसा जो है वो बनने से कोई नहीं रोक सकेगा और आपको भी यकीन जाने बेहद खुशी होगी कि आपने घर में इतनी आसानी के साथ इसको बनाकर रेडी किया अब इसको रिंग फॉर्म में आपने ज़रूर कन्वर्ट करके डबल कर देना है जैसे मैंने फोल्ड करके किया अब यहाँ पर जो मैदा और जो हमने बेसन को आ, किया था अच्छी तरह से उसका कच्चापन दूर किया उसको इसी तरह से ऊपर डालते जाना है और इसको खींचते जाना है और सिर्फ़ इस बात का आपने ख्याल रखना है इस स्टेज पे कि रिंग को टूट तोड़ने नहीं देना अगर आपने रिंग को तोड़ा तो इसकी जो सवैयाँ बनेंगी वो ख़राब हो जाएंगी तो आपने इस बात का बस ज़रूर ख्याल रखना है और बस इस को आपने जब इसके ऊपर डालते जाना है तो आप इसको डबल करते जाएं जिस तरह मैं फोल्ड कर करके इसको डबल करती जा रही हूँ और आपको मैं दिखाऊंगी कि ये कितनी अच्छी सवैयाँ बनकर ही हमारी इसकी जो लच्छे बनेंगे वो कितने मज़े के बनकर ये रेडी होते जाएंगे बस एहतियात करते जाने हैं और ये प्रोसेस अगर आपने कर लिया तो समझ लें कि आपकी खुद की जीत है कि आपने इतनी मेहनत से ये मिठाई खुद घर में बनाई है और कोई जजमेंट ही नहीं कर पाएगा कि आपने ये खुद बनाई है कि बेकरी से लेके आई है तो फिर आप भी ट्राई करें आज मैंने अपने बेटे की फरमाइश पूरी की तो आप भी इसी तरह से आपके अगर घर में किसी को पसंद हो तो इसको घर में ज़रूर ट्राई करें और ज़रूर बताएं यहाँ पर आप देख रहे हैं कितनी अच्छी इसकी सवैयाँ बनती जा रही हैं और यहाँ पर अच्छी खासी ये खुद ब खुद हम इसको खींच रहे हैं और ये कितनी ज़्यादा हमारी सवैयाँ कन्वर्ट होती जा रही हैं एक कप मैदे से और एक कप चीनी से हमारे ढेर सारी यहाँ पर जो पतीसा है लच्छेदार पतीसा वो बनकर रेडी होगा बेहतरीन हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट के साथ आज का ये जो पतीसा है वो बनकर रेडी है ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक करें शेयर करें अपनी फैमिली और अपनी फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि जिनको नहीं भी पता उनको भी पता हो कि ये किस तरह से और कितनी इजी तरीके से बनकर घर में ही रेडी होता है मेहनत ज़रूर है पर थोड़ी देर की एक दिन की मेहनत है आप इसी तरह से इनको ढेर सारा बनाकर रख सकते हैं और किस तरह से आप इसको बनाकर स्टोर कर सकते हैं वो भी मैं आपको लास्ट में ज़रूर बताऊंगी कि ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता और आप इसको किस तरह से कवर करके आप इसको रख सकते हैं ठीक है अगर आप किसी की तरफ जा रहे हैं किसी फंक्शन या पार्टी पे आपको अगर पता हो कि उनको ये वाली मिठाई पसंद है तो इस तरह से आप घर में भी बनाकर कम बजट पे लेके जा सकते हैं यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह मेरी एक भी सवैयाँ जो इसकी बन रही है लच्छे से तो बिल्कुल भी टूटी भी नहीं आपके सामने ही है कितनी मेहनत के साथ इसको हम बना रहे हैं जब मेहनत का फल मिले तो इंसान को बेहद खुशी होती है इसी तरह से आप भी अपनी फ़ैमिली के लिए घर वालों के लिए मेहनत किया करें ताकि फैमिली भी आपकी खुश हो और आपको भी खुशी हो एक एक चीज़ बताने का मकसद ये होता है ताकि आप मेरे से भी अच्छी रेसिपी बनाकर रेडी करें और अपनी फैमिली को और अपने बच्चों को खुश रख सकें यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह आप देख सकते हैं कितने बेहतरीन तरीके से हमारे लच्छा ये जो पतीसा है वो बनकर रेडी है यहाँ पर आपने क्या करना है लास्ट में इसको अच्छी तरह से स्टेन कर लीजिएगा ताकि इसके अंदर जो एक्स्ट्रा मैदा और ये जो बेसन है वो ना रहे और वो स्टेन हो जाए यहाँ पर आप इसकी लुक चेक कर सकते हैं बेहतरीन रिज़ल्ट के साथ हमारे जी आज के जी लच्छा पतीसा है वो बनकर रेडी है मेरा बेटा तो बहुत खुश है क्योंकि उसकी फरमाइश पे आज हमने ये बेहतरीन रिजल्ट के साथ जो हमने ये लच्छा पतीसा रेडी किया है उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी जो शेयर की है आपको भी बेहद पसंद आई होगी पसंद आई है तो कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइएगा कि आज की रेसिपी आपको हमारी कैसी लगी यहाँ पर आप इसकी सवैयाँ चेक कर सकते हैं जो लच्छेदार पतीसे की बनकर रेडी हुई हैं इसी तरह से अब हम अपनी जो पतीसा है लच्छेदार उसको रेडी करेंगे किस तरह से इसको आपने थोड़ा थोड़ा से तोड़ लेना है उससे पहले अच्छी तरह से आपने इसको ज़रूर स्टेन करना है ताकि इसके अंदर का जो बेसन और वो चीज़ें हैं वो एक्स्ट्रा वो निकल जाए ठीक है अब इसी तरह से कोई भी आपके पास कोई भी मोल्ट हो तो उस पर आपने बादाम लगा लें पिस्ता लगा लें कोई भी नट्स लगा लीजिएगा और इसी तरह से तोड़ तोड़ कर आपने जितना भी आपने ये लच्छा पतीसा बनाना है उतना ही आप इसमें तोड़ें और डालते जाए ठीक है और बेहतरीन रिज़ल्ट के साथ अपने आज के पतीसों को डन करें और मुझे दुआओं में ज़रूर शामिल करें इन शाह तला आज की रेसिपी आपको बेहद पसंद आएगी तो यहाँ पर आप इनकी लुक भी चेक कर सकते हैं हम इसको डिश आउट भी करेंगे यहाँ पर हमने पाँच बनकर रेडी हुए हैं और यहाँ पर मज़ीद यहाँ देख सकते हैं कि हमारे तीन चार साथ बनकर रेडी है तो आप भी इसी तरह से ट्राई कीजिएगा ज़रूर बताइएगा कि आज की बेहतरीन रिजल्ट के साथ लच्छे पतीसे की जो रेसिपी इतनी मेहनत के साथ शेयर की गई ख़ास आप लोगों के लिए ताकि आप बेकरी के बजाय घर में ही रेडी करें तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि आज की रेसिपी आपको हमारी कैसी लगी यहाँ पर आपने इसी तरह से रैपिंग बैग की मदद से इसको आपने रैप करना है जैसे हमें बेकरी से मिलता है तो इसको आप रैप करके एयर टाइट बॉक्सेस में रखें तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते तो इन्जॉय करें अपनी फैमिली के साथ अपने बच्चों के साथ यहाँ पर आप इनकी लुक भी चेक कर सकते हैं और यकीन जाने खुशबू भी बेहद अच्छी आ रही है तो फिर आप भी इसको ट्राई करें ज़रूर बताएं कि आज की ये लचदार पतीसे की रेसिपी शेयर की गई ये रेसिपी आपको हमारी कैसी लगी इसी तरह से एक एक करके हम तमाम के तमाम लच्छे पतीसे को निकालेंगे और जिस तरह से मैंने बताया कि रैपिंग बैग में आप इसको रैप करके एयर टाइट करें और इन्जॉय करें तो फिर आप भी ट्राई कीजिएगा ज़रूर बताइएगा कि आज की रेसिपी आपको हमारी कैसी लगी खुश रहें खुश रखिएगा दुआ में शामिल करें मुझे मेरी फैमिली